साउंड इफेक्ट, एसएफएक्स सुनने में तो काफ़ी छोटा वर्ड लगता है, लेकिन ये साउंड इफेक्ट आपके सिंपल एंड बोरिंग से वीडियो को प्रोफेशनल बना सकता है, कुछ इस तरह से। और जितने भी बिग यूट्यूबर हैं, इनके कम समय में इतनी जल्दी ग्रो होने का राज यही है। और आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट कहां पर मिलेंगे, इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। बिना साउंड इफेक्ट से तो मूवी एंड सीरियल भी बोरिंग सा लगने लगता है। तो सोचो हमारा वीडियो कैसा लगेगा। तो हमारे वीडियो को इंटरेस्टिंग एंड प्रोफेशनल बनाने के लिए साउंड इफेक्ट लगाना ही पड़ेगा, चाहे वो किसी क्लिप का हो, चाहे कोई टेक्स्ट का हो, या फिर कोई फोटो को बताते हो, तब यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट तो लगाना ही पड़ता है। तभी हमारे ऑडियंस हमारे वीडियो को लास्ट तक देखेगी। जब आप वीडियो को एडिट करते हो, किसी क्लिप को करते हो, किसी पार्ट को करते हो, जिसको भी आप एडिट करते हो, तब वहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट लगता बहुत ही जरूरी है। और अभी मैं आपको साउंड इफेक्ट को सुनाने वाला हूँ। ये सारे साउंड इफेक्ट आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। फिलहाल इस साउंड इफेक्ट को पहले सुन लीजिए। तो अब मैं आपको बताता हूँ ये सारे साउंड इफेक्ट आपको कहाँ पर मिलेंगे। इस वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर चले जाना, यहाँ पर आपको एक टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर वो मेरे ग्रुप मिलेगा, इसके अंदर आपको ज्वाइन हो जाना है। और इसके अंदर आपको साउंड इफेक्ट ही नहीं, इसके अलावा और भी बहुत सारे मटेरियल भी मिलेंगे, जो एडिटिंग से लेकर थंबनेल तक। जैसे एडिटिंग के अंदर जितने भी क्लिप यूज किए जाते हैं वो सारे भी यहाँ पर आपको मिलेंगे। और इसी के साथ जो थंबनेल के अंदर कलर बैकग्राउंड पिक्चर्स, पीएनजी फोटो, सब कुछ यहाँ पर आपको इस ग्रुप के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो जल्दी से इस ग्रुप के अंदर आप ज्वाइन हो जाइए। और यहाँ तक तो आ ही गए हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, साथ में बेल के बटन को भी ऑन कर देना, ताकि जब कभी भी मैं इसी तरह का वीडियो लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।